हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज का जो टॉपिक है हम लोग हार्ट के बारे में पढ़ने वाले हैं। इसको हृदय भी कहते हैं। जैसा कि हम लोग टॉपिक स्टार्ट करने से पहले एक मोटिवेशनल क्योट्स लेंगे। हिम्मत मत खोना, अभी बहुत आगे जाना है। उन्होंने कहा था तेरे बस का नहीं, अब उन्हें भी करके दिखाना है। जैसा कि जो हार्ट है, इसको हृदय बोलते हैं। इसमें जो ब्लड वेसल्स होती हैं ये दो तरीके की होती हैं। एक आर्टरी होती है, एक वेंस होती हैं। जो आर्टरी होती है ये प्योर ब्लड को हार्ट से दूर ले जाता है, ठीक है। और जो वेंस होती हैं ये इम्प्योर ब्लड को हार्ट के पास लाता है। अब सबसे बड़ी आर्टरी आओर्टा होती है और सबसे बड़ी जो वेंस होती है ये वॉन कैवा होती है। सबसे छोटी जो आर्टरी होती है आर्टरील्स, और सबसे छोटी जो वेंस होती है वैक्यूल्स इसको कहते हैं। जो ह्यूमन हार्ट है उसके दो पार्ट होते हैं। एक लेफ़्ट पार्ट होता है, एक राइट पार्ट होता है। लेफ़्ट पार्ट में प्योर ऑक्सीजनेटेड ब्लड रहता है, जबकि राइट पार्ट में इम्प्योर डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड रहता है। हार्ट के जो ऊपरी हिस्सा होता है उसको ऑरिसल और ऑट्रिपम कहलाता है, तथा हार्ट के जो निचला हिस्सा होता है उसको वेंट्रसल कहलाता है। हार्ट के ऊपर एक मेम्ब्रेन होता है जिसके अंदर हार्ट सुरक्षित रहता है, उसका नाम है पेरिकार्डियल मेम्ब्रेन कहते हैं, पेरिकार्डियल मेम्ब्रेन। और ये जो हार्ट होता है पेरिकार्डियम नामक थैली में सुरक्षित भी रहता है। हार्ट का वेट 250 से 350 ग्राम होता है। हार्ट एक लीनियर मसल से बना होता है जिसे कार्डियक मसल कहते हैं। अगर स्टडी ऑफ हार्ट, यानी अगर हार्ट की स्टडी को क्या कहते हैं उसे कार्डियोलॉजी बोलते हैं। स्टडी ऑफ हार्ट को कार्डियोलॉजी कहते हैं। हार्ट के एक्टिविटी को चेक करने के लिए ईसीजी कराते हैं। ईसीजी मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी। और एक होता है ईईजी, उसको बोलते हैं इलेक्ट्रोइंसेफ्लोग्राफी। ह्यूमन हार्ट में 4 चैम्बर होते हैं और तथा 4 वल्व होते हैं। ह्यूमन हार्ट की में वल्व 24 घंटे में 1 लाख बार खुलता और बंद होता है। ह्यूमन हार्ट को ब्लड पहुंचाने वाले आर्टरी को कोरोनरी आर्टरी कहते हैं, ठीक है। यानी जो ह्यूमन हृदय है उसमें ब्लड पहुंचाने का जो काम करता है वो कोरोनरी आर्टरी कहते हैं। अगर इसी के किसी भी प्रकार में, अगर कोरोनरी आर्टरी में किसी भी प्रकार से अगर ब्लड न पहुंचे तो हार्ट अटैक की संभावनाएं बढ़ जाती हैं, ठीक है। लीवर को ब्लड पहुंचाने वाले आर्टरी को हेप्टिक आर्टरी कहते हैं। जो लीवर होता है उसको जो ब्लड पहुंचाता है उसका नाम होता है हेप्टिक आर्टरी। और 1 आउंस जो वेट होता है हार्ट का उसको किलोग्राम में नहीं ग्राम में नापते हैं। 1 आउंस बराबर 28 ग्राम होता है। जो हार्ट का वेट होता है 9 से 12 आउंस के बीच में होता है। हार्ट एक बार में 70 से 90 मिलीलीटर ब्लड को पंप कर सकता है। एक बार में 70 से 90 मिलीलीटर ब्लड को पंप कर सकता है। हार्ट 1 मिनट में 5 लीटर ब्लड को पंप करता है। इसको हार्ट अगर 5 लीटर ब्लड पंप करता है इसको हार्ट की कैपेसिटी कहते हैं। क्या कहते हैं? हार्ट की कैपेसिटी कहते हैं। देखिए, वर्ल्ड हार्ट डे 29 सितंबर को मनाया जाता है। लंग्स से जो प्योर ब्लड होता है, यानी जो पल्मोनरी वेंस के द्वारा सबसे पहले हार्ट के लेफ्ट ऑरिसल में पहुंचता है। देखिए, इन लंग्स के जो प्योर ब्लड होता है यानी पल्मोनरी वेंस के द्वारा सबसे पहले हार्ट के लेफ्ट ऑरिसल में पहुंचता है। लेफ्ट ऑरिसल से ये प्योर ब्लड बाई कैप्सड बल्ब के कारण लेफ्ट वेंट्रिकल में पहुंचता है। जो लेफ्ट वेंट्रिकल से ये ब्लड ऑर्टा के द्वारा बॉडी ऑर्गन तक पहुंचता है। और ये शरीर से जो इम्प्योर ब्लड होता है वो वॉन कैवा के द्वारा राइट ऑरिसल में पहुंचा देता है। राइट वेंट्रिकल से इम्प्योर ब्लड ट्राई एप्सोड बल्ब के द्वारा राइट वेंट्रिकल से तक पहुंच जाता है। जो राइट वेंट्रिकल से ये इम्प्योर ब्लड पल्मोनरी आर्टरी के द्वारा लंग्स में ऑक्सीजनेटेड के लिए पहुंचता है। देखिए, कैथ लैब हार्ट के रोगियों के संबंधित है, यानी हॉस्पिटल में जाएंगे तो अगर कोई कैथ लैब बना हुआ मिलता है तो जो हार्ट के जो पेशेंट होते हैं उनके लिए बनाया जाता है। कौन सा लैब होता है? कैथ लैब हार्ट। अगर किसी को जब हार्ट अटैक आ जाता है तो उसको बोलते हैं कार्डियक अरेस्ट हो गया है। अगर ब्लड में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ जाती है, ब्लड में अगर कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ जाती है तो हार्ट अटैक आने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं, ठीक है। अब क्या होता है,
जो हार्ट अटैक आया किसी को, जो उसका पहला घंटा होता है उसको बोलते हैं गोल्डन आवर। गोल्डन आवर। हार्ट अटैक के पेशेंट को एक इंजेक्शन दिया जाता है, उसका नाम होता है बी ब्लॉकर। बी ब्लॉकर नामक इंजेक्शन लगाया जाता है। जो पेरिकार्डियल मेम्ब्रेन होते हैं, इसमें 3 लेयर से बना होता है। ये पेरिकार्डियल मेम्ब्रेन वही मेम्ब्रेन है जिसके अंदर हार्ट एक झिल्ली में रुमा मतलब बंधा होता है और इसके अंदर पैक होता है। पेरिकार्डियल मेम्ब्रेन में इसमें 3 लेयर होता है। एक होता है इंडोकार्डियम, ये इनर होता है। उसके ऊपर मायोकार्डियम, ये मिडिल में होता है। उसके बाद ईपीकार्डियम, ये आउटर होता है। अगर बॉडी में ब्लड सप्लाई कम हो जाती है, अगर बॉडी में हार्ट के द्वारा भाई ब्लड चारों तरफ पहुंचाया जाता है, अगर बॉडी में ब्लड सप्लाई कम हो जाती है तो एक बीमारी होती है, उसको बोलते हैं इस्कीमिया, उसको इस्कीमिया बोलते हैं। और विश्व का पहला जो ट्रांसप्लांट सबसे पहले साउथ अफ्रीका में हुआ था हार्ट का। उसमें डॉक्टर क्रिस्टियान बर्नार्ड ने किया था पहला ट्रांसप्लांट। उस पेशेंट का जो नाम था, उसका नाम था वाशेंगसी नाम था। इंडिया का जो पहला हार्ट ट्रांसप्लांट डॉक्टर पी वेणुगोपाल ने किया था 3 अगस्त 1994 में एम्स न्यू दिल्ली में हुआ। और जो हार्ट होता है, हार्ट हम जानते हैं कि इस 4 चैम्बर में डिवाइड होता है। ये प्योर और इम्प्योर ब्लड को सेपरेट करता है। कौन? सेप्टम। सेप्टम का डेवलप बेबी में प्रेगनेंसी के दौरान हो जाता है, यानी जब बेबी अपनी माँ के गर्भ में आता है, यानी चौथे सप्ताह में इसका डेवलपमेंट हो जाता है। ये इम्प्योर ब्लड को प्योर ब्लड को सेपरेट करता है। देखिए, अब कुछ बात आती है, वेंस क्या होता है? वेंस को हिंदी में शिरा बोलते हैं, यानी शरीर से हृदय की ओर ब्लड ले जाने वाली रक्त वाहिनियों को शिरा कहते हैं। यानी वेंस, यानी ब्लड शरीर से हृदय की ओर ब्लड ले जाने वाली को उसको वेंस कहते हैं। आर्टरी क्या होती है? हिंदी में इसको धमनी बोलते हैं। हार्ट से शरीर की ओर ले जाने वाली रक्त वाहिनियों को धमनी कहते हैं। अब एक वर्ड है कोरोनरी आर्टरी, कैसे कहते हैं? हार्ट की मांसपेशियों को ब्लड पहुंचाने वाली वाहिनियों को कोरोनरी धमनी कहते हैं। इसमें बाधा आने से हार्ट अटैक होता है। हार्ट अटैक को हृदयघात भी बोलते हैं। और जैसा कि हम लोग सेप्टम पढ़ रहे थे, सेप्टम का डेवलपमेंट बेबी के प्रेगनेंसी के दौरान हो जाता है। आइए जरा इसके बारे में देखते हैं। ह्यूमन बॉडी में फर्टिलाइजेशन फैलोपियन ट्यूब में हो जाता है। अगर इसके सामान्य गर्भकाल 280 दिनों का होता है, मिनिमम 180 दिन, प्री मेच्योर बेबी चाइल्ड होता है, मैक्सिमम 330 दिन। जाइगोट का जो फॉर्मेशन होता है 0 से 14 दिन के बीच में होता है। 15 से 3 महीने के बीच में एम्ब्रॉय डेवलप हो जाता है और 4 महीने से 9 मंथ के बीच में फीटस विकसित हो जाता है। अगर वाटर में यानी पानी में नाइट्रेट की मात्रा अधिक हो जाती है तो बेबी में सेप्टम का डेवलप नहीं हो पाता है, यानी प्योर और इम्प्योर ब्लड मिक्स हो जाता है और बेबी के शरीर में इम्प्योर ब्लड फ्लो होने लगता है। इसे बेबी को हो जाता है ब्लू बेबी सिंड्रोम। अच्छा, फर्टिलाइजेशन के लिए मिनिमम 1 शुक्राणु की आवश्यकता होती है, ये तो हमको पता है। फैलोपियन ट्यूब में स्पर्म 72 आवर्स तक एक्टिव रहता है। फैलोपियन ट्यूब में जो स्पर्म है ये 72 घंटे तक एक्टिव रहता है और फैलोपियन ट्यूब में ओवियम में 24 घंटे तक एक्टिव रहता है। इन वाइवो फर्टिलाइजेशन ये इनसाइड होता है। ये जो इन वाइवो फर्टिलाइजेशन का जो प्रोसेस है ये टेस्ट ट्यूब बेबी में इसका इस्तेमाल किया जाता है। जो ट्यूबेक्टोमी होता है ये महिला नसबंदी को कहते हैं, ठीक है, यानी फैलोपियन ट्यूब को बंद कर देते हैं इसमें, और वैक्ट्रोटोमी में पुरुष नसबंदी होती है, यानी वैंडस फॉर्मेंस को बंद कर देते हैं इसमें। अब होता ये है, वर्ल्ड की पहले जो टेस्ट ट्यूब बेबी पैदा हुई थी उसका नाम था लुइस ब्राउन, और भारत की जो पहली टेस्ट ट्यूब बेबी पैदा हुई थी उसका नाम था इंदिरा। अगर मरकरी को Hg से डिनोट करते हैं, अगर इसकी अधिकता हो जाती है तो इसे मिनीमाटा रोग हो जाती है। फिशोई जापान में पाया जाता है। इटाई की वजह से कैडमियम रोग की, अगर कैडमियम की मात्रा बढ़ जाती है तो इटाई रोग हो जाता है। अगर अर्शनिक की मात्रा बढ़ जाती है तो ब्लैक फुट नामक बीमारी हो जाती है। अगर ह्यूमन हार्ट में AC करंट फ्लो होता है, यानी अल्टरनेट करंट फ्लो होता है, जो पेस मेकर होता है हार्ट बीट को स्टार्ट करता है और हार्ट में करंट को फ्लो को बनाए रखता है। अगर आर्टिफिशियल जो पेस मेकर होता है इसमें लिथियम आयन बैटरी का यूज किया जाता है। जो आर्टिफिशियल पेस मेकर होता है इसके अंदर लिथियम आयन बैटरी का इस्तेमाल करते हैं। ह्यूमन हार्ट इज़ ए क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, ठीक है। और जो सिस्टोल और डायस्टोल होते हैं, जो सिस्टोल अगर 0.3 सेकंड के लिए काम कर रहा है तो इसमें साउंड निकलती है लब साउंड।
इन टोटल टाइम टेकन टू कंप्लीट वन साइकिल, उसको बोलते हैं 0.8 सेकेंड में अपनी साइकिल को कंप्लीट कर लेती है। अच्छा, एक मिनिमम में 1 मिनट में हार्ट के द्वारा कंप्लीट किया गया साइकिल को 75 सेकेंड में कर लेती है। अगर हार्ट बीट की बात करें, एडल्ट में 72 प्रति मिनट, बेबी में 120, फीटस में 150, ओल्ड एज में 60 mm। डॉक्टर हमारे रेडियल आर्टरी को छूकर पल्स रेट का अनुमान लगा लेते हैं। मेडुला ऑब्लिगेंटा जो कंट्रोल करता है हार्ट रेट को, पल्स रेट को, रेस्पायरेशन रेट को और हमारे बीपी को। जो लब साउंड हमारे निकलती है, नॉर्मल साउंड ऑफ हार्ट है लब साउंड। जो स्टेथोस्कोप वर्क ऑन द प्रिंसिपल ऑफ रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड्स। एबनॉर्मल साउंड ऑफ हार्ट इज मरमर, मरमर साउंड होता है। बल्ब ऑफ लीकेज के कारण सेप्टम में होल खो जाता है। जो बीपी है यानी ब्लड प्रेशर को सबसे पहले खोजा था स्टेफेंस हेड्स 1736 में। नॉर्मल एडल्ट में 120 सिस्टोल होता है और 80 डायस्टोल होता है। बीपी को मेजर करते हैं स्पेगनोमीटर नामक यंत्र से। मोनोमीटर से मेजर करते हैं प्रेशर ऑफ गैस। और हाइपरटेंशन यानी हाई बीपी 140 प्लस और हाइपरटेंशन बीपी 100/60। अगर वर्टिब्रेट के चैम्बर की बात करें, फिश में 2 चैम्बर होता है, एम्फीबियन में 2, क्रोकोडाइल में 4, रेप्टाइल में 3 चैम्बर, एप्स में 4, मैमल में 4, ह्यूमन में 4, कॉकरोच में 13, ब्लू व्हेल में 4। ब्लड में प्रेजेंट कार्बन डाइऑक्साइड ब्लड के पीएच को कम करके हार्ट की गति को बढ़ाता है, अर्थात अम्लीयता हृदय की गति को बढ़ाती है एवं क्षारीयता हृदय की गति को कम करती है। थायरोक्सिन और एड्रेनलिन स्वतंत्र रूप से हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने वाला हार्मोन है। ये हार्मोन हो गया। अब होता ही है कि अगर आप हार्ट के मैप को देखेंगे, जो हार्ट का मैप है ये डिवाइड होता है 4 चैम्बर में। जो राइट ऑर्ट्रम है, राइट ऑर्ट्रम और राइट वेंट्रिकल। जो राइट ऑर्ट्रम है इसमें क्या होता है, अशुद्ध रक्त यानी कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रक्त इसमें पाया जाता है। और इसके ऊपर जो राइट ऑर्ट्रम है इसके ऊपर एक झिल्ली लगी होती है, उसका नाम है ट्राइकैस्पिड बल्ब। उसका नाम होता है ट्राइकैस्पिड बल्ब। और जो सर्कुलेटरी सिस्टम के अंतर्गत जब हम हार्ट को पढ़ते हैं, इसकी खोज किया था विलियम हार्वे ने की थी, विलियम हार्वे ने की थी। और जो हार्ट दोनों लंग्स के बीच में सेफ रहता है, ठीक है, और उसको एक झिल्ली लगी होती है, उसके नाम होती है पेरिकार्डियल मेम्ब्रेन, पेरिकार्डियल मेम्ब्रेन। और जो बायां भाग होता है उसको बोलते हैं लेफ्ट ऑर्ट्रियम। ये बायां भाग शुद्ध रक्त यानी ऑक्सीजन युक्त रक्त कहलाता है, ऑक्सीजन युक्त रक्त कहलाता है। क्या होता है इसमें, इसमें शुद्ध यानी जो रक्त परिसंचरण की जो खोज हुआ था 1628 में विलियम हार्वे ने की थी। इसके अंतर्गत निम्न 4 भाग हैं, हार्ट है, आर्टरी है, वेंस है, ब्लड है। हार्ट का जो पेरिकार्डियम नामक थैली में सुरक्षित रहता है, इसका भार लगभग 300 ग्राम होता है। यह शरीर की सबसे व्यस्त अंग है। मनुष्य का हृदय 4 चैम्बर का बना होता है। अगले भाग में यह दायां लिंब यानी राइट ऑरिसल, बाएं लिंब में लेफ्ट ऑरिसल, हृदय के पिछले भाग में राइट वेंट्रिकल तथा बाएं नीलम में लेफ्ट वेंट्रिकल होता है। ठीक है। सिरा में अशुद्ध रक्त अर्थात कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रक्त होता है। इसका अपवाद है पल्मोनरी सीरा यानी पल्मोनरी वेंस। ठीक है। और धमनी आर्टरी के शुद्ध रक्त ऑक्सीजन युक्त रक्त होता है, इसका अपवाद है पल्मोनरी आर्टरी। ठीक है। और अब हमारे चैनल को हार्ट के बारे में जो भी हम लोगों ने प्रोसेस को समझा, आप इसको देखिए और समझने की कोशिश करिए। इसमें जो हार्ट का शेप, जैसे मार्केट में जो हार्ट मिलता है क्या सेम है कि अलग है, इसके सारे फंक्शन को समझिए, फिर देखिए समझ में आता है या नहीं। अगर आता है तो हमारे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और सपोर्ट करिए। देखिए हार्ट शरीर का एक सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है। ठीक है। इसमें ब्लड आता भी है, ब्लड जाता भी है। ठीक है। इसके ढेर सारे काम हैं। और तो और